अगर आपके भी बैकग्राउंड में ऐसा शोर है, उसे कम करने के लिए आज हम यूज करने वाले हैं इस वायरलेस माइक का। और इसको यूज करने के बाद हम ये डिसाइड करेंगे भाई हमारी बैकग्राउंड पे जो शोर है वो कम हुआ है कि नहीं। इस टाइम अपने माइक में बोल रहा हूँ, तो आपने ये तो डिसाइड कर लिया होगा भाई अब कितना ज्यादा फर्क पड़ चुका है मेरी आवाज में। पहले तो सिर्फ और सिर्फ बैकग्राउंड का शोर आ रहा था, अब सिर्फ और सिर्फ माइक में मेरी आवाज आ रही है। तो आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि आपको ये माइक कैसा लगा। फिर आगे लीजिए।